अलर्ट घोषित किया है। भारत की मेडिन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड कंपनी की इन खांसी की दवाइयों को सेहत के लिए जानलेवा बताते हुए कहा है कि इससे किडनी में भारी जख्म हो जाते हैं और पश्चिम गांबिया में 66 बच्चों की मौत के लिए भी इसी भारतीय कंपनी को जिम्मेदार ठहराया है। इन बच्चों की मौत से अफ्रीकी परिवार असहनीय पीड़ा झेल रहा है। WHO ने कहा है कि भारत के हरियाणा में बनी बच्चों की ये चारों दवाएं घातक केमिकल से दूषित और दोयम दर्जे की है। इन दवाओं की शिकायत सितंबर में की गई थी, जिनके नाम प्रोमेथाज़ाइन ओरल सॉल्यूशन, कोफेक्समेलिन बेबी कफ सिरप, मेकऑफ बेबी कफ सिरप और मेग्रिप एंड कोल्ड सिरप है। जांच में पता चला है कि इन दवाओं में सीमा से अधिक डायथिलीन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल है। ये दोनों ही रसायन मानव शरीर के लिए घातक